हम बना रहे हैं निशु भाई के ट्रैक्टर जैसा एक मिनी स्वराज ट्रैक्टर कार्डबोर्ड की मदद से। पिछली वीडियो में हमने इसमें मगर आर्ट लगा करके कंप्लीट कर दिए थे। इस वीडियो में लगाने वाले हैं हम इसमें हुक और सीट। तो दोस्तों हमारी वीडियो सुबह 7:50 पर अपलोड हो जाती है, आप जाकर देख सकते हो। दोस्तों अगर कुछ डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो और आप कमेंट करके बताओ हमारा ट्रैक्टर कैसा लग रहा है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसका बाकी काम करेंगे। नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए हमारी वीडियो को लाइक करके हमारा चैनल सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।